नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो कोफारेस्ट एलएस सिरप का रिव्यू। कोफारेस्ट एलएस सिरप मशहूर दवा में से एक है। ये अस्थमा, सीओपीडी, खांसी के इलाज की बेमिसाल दवा है। ये चेस्ट कंजेशन, सांस लेने में तकलीफें दूर करने की बेहतरीन दवा है। ये बेस्ट ब्रोंकोडायलेटर, म्यूकोलाइटिक और एक्सपेक्टोरेंट है। ये सेंटर फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। 100 ml की बोतल में आता है। आकर्षक लुक है, इजी टू यूज और इजी टू ट्रैवल है। दोस्तों, ये लोगो देखिए यहाँ पे और ये कैप पे भी, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल कोफारेस्ट एलएस सिरप खरीदा है। दोस्तों, टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है, बिल्कुल भी नौसीन नहीं, बीटर नहीं है। ये बहुत ही सस्ता है, इसकी कीमत सिर्फ 90 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, इसमें है एम्ब्रोक्सोल, लिवोसॉल्वेटेबल और गुआफेंसिन। एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है, बलगम को थिन और लूज बनाता है। बलगम गुआफेंसिन बाहर निकलता है। लिवोसॉल्वेटेबल बेस्ट एंड सेफ ब्रोंकोडायलेटर है। दोस्तों, ये बहुत टेस्टी और फ्लेवर भी एक्सेलेंट होने के कारण बच्चे से बहुत पसंद करते हैं और बड़े भी पसंद करते हैं। बच्चों से दूर रखें, नहीं तो बच्चे पूरे के पूरे बोतल ख़त्म कर सकते हैं। ये खांसी, अस्थमा, सीओपीडी, सांस लेने की तकलीफ दूर करने में कारगर है। इसे डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। दोस्तों, इसकी मात्रा है बड़ों में 10 ml 3 बार और बच्चों में 5 ml 3 बार डॉक्टर की सलाह से। इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी है, जैसे कि अगर आप एलर्जिक हो किसी भी कंटेंट से तो इसका इस्तेमाल ना करें। एलिवेटेड हार्ट रेट, मसल क्रैम्प, गैस्ट्रिक अपसेट, सीने में जलन, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स। ये सामान्य है, अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो पसंद है, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।